हेलो एवरीवन। आज हमारे पास है डिकैथलॉन का फोल्डिंग नाइफ एक्सिस 75 ब्लैक कलर। ये बहुत ही हैंडी एंड इजी टू कैरी नाइफ है। दिस इज़ हाउ इट ओपन्स। यहाँ पे जो ब्लैक कलर का टेक्सचर है ये बहुत ही अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करता है। पीछे से भी आप देख सकते हो, यहाँ पे पॉकेट क्लिप दिया हुआ है। ये आप एवरीडे कैरी नाइफ ये भी यूज़ कर सकते हो। लेट्स टेस्ट द शार्पनेस ऑफ दिस नाइफ। देखो एकदम इजीली कट गया ये पेपर। सेम रिजल्ट। लेट्स ट्राई विथ अनदर पेपर। बहुत ही शार्प नाइफ है ये ईडीसी नाइफ मैंने डिकैथलॉन स्टोर से परचेस किया था। मुझे 699 का पड़ा था। सेम प्राइस पे ऑनलाइन भी अवेलेबल है। ये कुछ फ़ोटोज़ है फॉर मोर इन्फॉर्मेशन।